और इसका मैं आपको आज आवाज़ सुनाता हूँ इसकी कैसे है ग्रोथ की साउंड की, ठीक है। ये पहले बता दो स्ट्रोक है, उसके बाद सुना दो एक बारी कैसी है। को हमने एग्जॉस्ट की साउंड सुना दिया जो R5 की थी V4 की, और अब आपको हम MT-15 निकालना है इसके एग्जॉस्ट साउंड। ओके, ये हमने करी चालू। ओके, न्यूट्रल पे आए, न्यूट्रल पे कर देते हो पहले, इसके बाद दोनों ही प्यार यही बता। तो अब आप बताएं कि आपको इन दोनों में